बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आए रोज़ मोटरसाइकिल के हादसात देखने को मिलते हैं। हमारे मुअज़्ज़ज़ दोस्त इतनी रफ मोटरसाइकिल चलाते हैं जो कि हादसात का बायस बनती है। और कुछ लोगों का लिबास ऐसे होता है कि वो व्हील में या चैन में फंस जाता है और एक्सीडेंट का बायस बनता है। कुछ दोस्त वन व्हीलिंग करते हैं, ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए। मोटरसाइकिल पे किसी भी किस्म का कोई एडवेंचर नहीं करना चाहिए। जिंदगी एक बार मिलती है, बार बार नहीं मिलती कि इसको किसी एडवेंचर के नजर कर दिया जाए। तो मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वो महफूज यानी कि सेफ तरीके से मोटरसाइकिल चलाएं। इसके लिए मैंने कुछ तजावीज़ सोची है जो कि आपके गोश गुजार करता हूँ। नंबर 1 है जी, रोड सेफ्टी के बारे में मुकम्मल मालूमात ले लें। बेहतर है कि रोड सेफ्टी का कोर्स कर लें। पाकिस्तान में मोटरवे पुलिस ये कोर्स करवाती है, उसकी वेबसाइट भी मौजूद है, मालूमात ली जा सकती हैं। जिंदगी से कीमती कोई चीज़ नहीं, तो इस कोर्स को कर लेने में कोई हर्ज नहीं। नंबर 2 है जी, महफूज और पुरएतमाद रहें। रोड पर चलने वाले दूसरे लोगों के बारे में भी आगाही हासिल करें और रोड साइन का इल्म भी आपको होना चाहिए। नंबर 3 है, खाली जगह पर मोटरसाइकिल चलाने की प्रैक्टिस करें और रफ्तार कम रखें। नंबर 4, महारत हासिल करें। जितना आसानी से आप कंट्रोल कर सकते हैं उतनी स्पीड रखें। कोई भी शख्स इतनी महारत नहीं रखता कि वो मोटरसाइकिल को फुल स्पीड पर चला सके। वर्जिश से अपने पट्ठों को मजबूत करें। नंबर 5 है जी, स्मूथ राइड करें। दूसरों से आगे निकलने की जल्दी ना करें, मतलब पुरसुकून माहौल में रहें और मोटरसाइकिल चलाएं। नंबर 6, इर्द गिर्द के माहौल पर नजर रखें, यानी आपका पूरा फोकस रोड पर होना चाहिए। हर 5-7 सेकंड के बाद अपने साइड के शीशों को भी देखते रहें ताकि आपको पिछले हालात का भी पता चलता रहे। नंबर 7, स्पीड लिमिट के अंदर रहें। ओवर स्पीडिंग हादसे का बायस बनती है। नंबर 8, आगे चलने वाली गाड़ी से फासला रखें ताकि किसी हंगामी सूरत हाल में आप ब्रेक लगा सके। नंबर 9, फोग और खराब मौसम में आहिस्ता चलाएं। बेशक आपके पास बहुत बड़ी महारत है, लेकिन हो सकता है कि जो लोग आपके आगे पीछे आ रहे हैं उनमें ये महारत ना हो और हादसे का बायस बन जाए। नंबर 10 है जी, ट्रैफिक कवानीन पर सख्ती से अमल करें। ट्रैफिक कवानीन सब पर लागू होते हैं। नंबर 11, कमजोर और गैर महफूज लोड लेकर जाने वाली गाड़ियों, ट्रालर, ट्रक वगैरह जो कि आपको नजर आ रहा है कि इनका लोड जो है ना गिर भी सकता है, इनसे दूर रहें। क्योंकि कई दफा देखा गया है कि ड्रम वगैरह रोड पे गिरने से पीछे आने वाली ट्रैफिक हादसे का शिकार हुई। नंबर 12, किसी किस्म का नशा या ऐसी दवा जो गनूदगी का बायस हो इस्तेमाल न करें। नंबर 13, बीमारी, शदीद परेशानी यानी कि स्ट्रेस वगैरह के अंदर हूँ, या आप ऐसी दवाएं, बीमारी की हालत में ऐसी दवाएं इस्तेमाल कर रहे हैं जिसकी वजह से आपकी सेहत मुतासर होती है और आप वीकनेस महसूस कर रहे हैं, तो ऐसी सूरत हाल में मोटरसाइकिल ना चलाएं। क्योंकि मोटरसाइकिल चलाना मजबूत पट्ठों का काम है। हर वक्त आपको अलर्ट रहना पड़ता है बनिस्बत कार या दूसरी गाड़ी चलाने के। नंबर 14, लाइन ऑफ साइट क्लियर होनी चाहिए, यानी कि रोड अगर साफ और क्लियर है तो कोई मसला नहीं। आगे पीछे जो आपकी गाड़ियां हैं उनसे मुनासिब फासला रखें। नंबर 15, ट्रैफिक के इशारों पर अमल करें और अपने आप को सेफ लिमिट में रख कर चलें। नंबर 16, स्टॉप पर जिम्मेदारी का मुजाहरा करें और दाएं बाएं मुड़ते वक्त सही इंडिकेटर इस्तेमाल करें। नंबर 17 है जी, हमेशा बाएं जानब चलें और 2 लाइनों के बीच में ना चलें, एक लाइन में बाएं हाथ चलें। नंबर 18 है जी, अपने मोटरसाइकिल की मेंटेनेंस पर खास तवज्जो दें। दौरान सफर खराबी हादसे का बायस बन सकती है। नंबर 19, ब्रेक लाइट, इशारे, हेडलाइट को हमेशा दुरुस्त रखें। नंबर 20 है जी, मोटरसाइकिल पर सवार होने से पहले टायरों को अच्छी तरह चेक कर लें। टायरों का एयर प्रेशर यानी टायरों में हवा मैनुअल के मुताबिक रखें। ये नहीं कि टायर वाले की मर्जी है जितनी मर्जी हो हवा भर दे, नहीं, जो कंपनी ने आपको मोटरसाइकिल का मैनुअल दिया है उसके मुताबिक आप टायर के अंदर हवा भरवाएं। नंबर 21, कूल माइंड से मोटरसाइकिल चलाएं। दूसरों की गलतियां हौसले से बर्दाश्त करें, इससे आपका सफर पुरसुकून गुजरेगा। नंबर 22,
हेलमेट और मोटरसाइकिल के लिए बना हुआ खास लिबास इस्तेमाल करें। ये किसी भी हादसे की सूरत में आपकी बॉडी की हिफाजत करता है। अमूमन देखा गया है कि लोगों को रगड़े वगैरह बहुत लग जाती हैं। अगर लिबास आपका सही है, एक स्पेशल लिबास भी मिलता है मोटरसाइकिल के लिए, वो आपने पहना हुआ है तो आपको खराशें वगैरह नहीं लगेंगी। जैसे कि आपने मोटरसाइकिलों की रेस में देखा है कि कितनी स्पीड से वो गिरते हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है वो फिर भी महफूज रहते हैं। जो लोग इन बातों का ख्याल नहीं करते हादसा का शिकार हो जाते हैं। फिट लिबास ही आपको सवारी के लिए फिट रखता है। सेफ्टी शूज पहने। नंबर 23 है जी, बेहतर है अपने आप को विजिबल करें, खुसूसन अपर बॉडी रिफ्लेक्टर शर्ट पहने, जैसे कि हमारे पुलिस वालों ने पहनी होती है पाकिस्तान के अंदर रात को, ताकि दूर से ही वो नजर आते हैं कि कोई शख्स आगे खड़ा है। इसका फायदा ये है कि आने वाले ट्रैफिक को आप दूर से नजर आएंगे। हमारे यहाँ तो सिर्फ पुलिस ही पहनती है, हम अपनी जान की हिफाजत जो है ना उसकी कोई तवज्जो नहीं करते। नंबर 24, अपनी मोटरसाइकिल पर मुख्तलिफ जगहों पर रिफ्लेक्टर टेप लगाएं। इसका फायदा बहुत होता है, खुसूसन रात में। नंबर 25, इंडिकेटर के साथ अगर हाथ का इशारा भी दे दें तो बहुत अच्छा है। दूसरे ड्राइवर्स को मुतवज्जा करने के लिए जबरदस्त किस्म का हॉर्न लगवाएं और बेहतरीन किस्म की लाइटें हों। रोड पर चलते हुए अपना और दूसरों का ख्याल रखें। अल्लाह आपका हामी और नासर हो। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और मजीद वीडियो बनाने का हौसला बढ़ता है। तो आज तक के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।